ये एक ऐसा एयरपोर्ट है जिसके बीचों बीच रेलवे ट्रैक मौजूद है। न्यूजीलैंड में गीसबोर्न एयरपोर्ट दुनिया का एक ऐसा अनोखा एयरपोर्ट है जिसके रनवे के बीचों बीच से ट्रेन गुजरती है। यहाँ सुबह 6:30 से लेकर रात 8:30 तक रेलवे ट्रैक और रनवे दोनों ही बिजी रहते हैं। इससे पैसेंजर्स और ट्रेनों के लिए एक ही टाइम में दोनों को कंट्रोल करना बहुत ही मुश्किल हो सकता है। लेकिन ये एयरपोर्ट ऑपरेशन का एक खास हिस्सा है जिससे रेलवे ट्रैक और रनवे के बीच सिक्योरिटी सिस्टम बहुत सख्त होता है और दोनों को टाइम टू टाइम पर सिस्टमैटिक तरीके से चलाया जाता है ताकि कोई हादसा ना हो।